हेलो दोस्तों, अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो ये सिरप मैं आपके लिए लेके आया हूँ। 4 और ड्राई कप सिरप। ये देखो, आप एक जेडेक्स है जो कि डॉक्टर एडी कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। ये बहुत ही अच्छी सिरप है, आप इसको ले सकते हैं। या फिर ग्रीनलिन टच डीएक्स सिरप, ये भी बहुत अच्छा खांसी का सिरप है। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, इसका भी यूज़ आप कर सकते हो। एक है अस्ताकाइन डीएक्स, इसका भी आप यूज़ कर सकते हो। आपको अगर खांसी के साथ साथ सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो भी ये ठीक करेगा। ये मैनकाइंड कंपनी बनाती है अस्ताकाइन डीएक्स सिरप। और अगर आप दूसरा लेना चाहें तो कोरेक्स डीएक्स भी बहुत अच्छा एक प्रकार का सिरप है जो ड्राई कप सिरप है। आप इसका भी यूज कर सकते हो, आपका खांसी जड़ से ठीक हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों।